हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम ट्राई करने वाले हैं मैगी और पास्ता मिक्स। सबसे पहले मैंने ग्रीन चिलीज़ कट किए, क्योंकि मैं थोड़ा इसको तड़का मुझे ज़्यादा स्पाइसी पसंद है, इसलिए देने के लिए मैंने किया। उसके बाद हमने कढ़ाई ली, कढ़ाई में हमने तेल डाला। उसके बाद फिर हमने उसमें अपने ग्रीन चिलीज़ डाले और उसको थोड़ा सा सौते किया, थोड़े से लाइक थोड़ा पक जाए, ज़्यादा नहीं, थोड़े से बस ग्रीन चिली थोड़ा रेडिश ब्राउन है फिर ऐसे ही। उसके बाद पानी डाला हमने एंड देन उसके बाद पास्ता डाला। और गलती से मेरे से पास्ता का मसाला पैकेट भी गिर गया, मैं निकालना ही भूल गई। उसके बाद मैंने निकाल दिया उसको, पूरा ऑयल ऑयल हो गया तो पैकेट। उसके बाद मैंने सोचा जब तक पास्ता बॉयल हो रहा है तो थोड़ा सा क्लीन करके रख देते, किचन का एरिया अच्छा लगता है वैसे। एंड पास्ता थोड़ा बॉयल होने के बाद मैंने उसमें मैगी डाला, क्योंकि पास्ता को थोड़ा टाइम लगता है ना बॉयल होने में, तो इसलिए हमने पहले उसको बॉयल किया। उसके बाद हमने उसमें मैगी डाला एंड मैगी होने के बाद उसमें हमने सारे मसाला डाले, पहले पास्ता मसाला, फिर मैगी मसाला। उसके बाद मैंने ये अलग से मसाला आता है स्मिथ एंड जोन्स का पास्ता मसाला, जो मैं ऐसे ही मैंने ऊपर से ऐसे डाल दिया थोड़ा सा टेस्ट आने के लिए। एंड इट वॉज़ रियली वेरी नाइस एक्चुअली। फिर मैंने इसे मिक्स किया एंड फाइनली यार पास्ता मैगी वॉज रेडी। मैंने उसको एक प्लेट में निकाला एंड इट वॉज़ लाइक very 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 tasty, and I think you guys can also try and tell me how was it. Thank you.